अस्सलाम वालेकुम। ये रेमेडी, एक चमचा शहद ले लीजिए आप, इसमें थोड़ा सा एक चुटकी नमक डाल दें और थोड़ा सा अदरक डाल लीजिए और सिर्फ गर्म कर लें। गर्म करने के बाद थोड़ा ठंडा करके खांसी के लीजिए। शुगर और बीपी के पेशेंट के लिए अवॉइड करें इसको। खांसी और बलगम इससे निकल जाएगा। थोड़ा सा ठंडा करें और बच्चों को 1 टीस्पून देंगे, 1 टेबल स्पून है बड़ों के लिए। शुक्रिया।